अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं सबका दोस्त अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेशन फॉर ब्लाइंड पीपल। और आज मैं एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि आप एलोक्वेंस टेक्स्ट टू स्पीच का क्रैक्ड वर्जन का जो एपीके है उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल एपीके आप अगर कहीं से डाउनलोड करते हैं तो वो जो है हर चीज़ के बाद प्री रजिस्टर ETI एलोक्वेंस TTS को बोलता है। तो आज जो मैं एपीके आपको दिखाने वाला हूँ वो जो है इस तरह का कुछ भी रीड नहीं करेगा। वो जो आपका टेक्स्ट होगा सिर्फ उसको ही रीड करेगा और बिल्कुल सही तरह से वर्क करेगा। ये इसका क्रैक्ड वर्जन है, कोई इसमें फेक चीज़ नहीं है, बिल्कुल ठीक से काम करता है। मैं इसको काफ़ी यूज़ कर चुका हूँ, इसके बाद आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आप सर्च कर सकते हैं, लेकिन सर्च करने से आपको शायद ना मिले। मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक अवेलेबल है, उस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ सकते हैं। ये मेरा ब्लॉग है, मेरी एक वेबसाइट है जिसका टाइटल है इन्फॉर्मेशन फॉर ब्लाइंड पीपल और उसका वेब एड्रेस है kingoftext.blogspot.com। यहाँ पर आपको यहाँ पर नेविगेट करते हुए नीचे आना है। Edit bookmark button. Download page. One open. More options. Information about technologies. Skip the main content link. Search button. Information about technologies. Heading 1. Main. Posts. Heading 2. Featured. Posts. Heading 2. Featured. Heading 3. यहाँ पर आपको पोस्ट एक मिलेगी, ये वाली एलोक्वेंस टेक्स्ट टू स्पीच क्रैक्ड APK फ्री डाउनलोड। इस पर आपको जस्ट क्लिक कर देना है। 21%. 85%. Eloquence text to speech cracked APK free download. यहाँ पर भी आपको उसी तरह नीचे आना है। 86%, 88%, 100%. Eloquence text to speech cracked APK free download. Skip the main content. Click search button. Main ELOQUENTS text to speech cracked APK free download. Heading 3. Permanent link. यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगी। ELOQUENTS text to speech cracked APK free download. Heading 3. M-. Download Eloquence text to speech link. यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है डाउनलोड एलोक्वेंस टेक्स्ट टू स्पीच पे। यहाँ पर ये ड्राइव में फाइल अपलोड की हुई है मैंने, तो यहाँ से आपका अकाउंट पूछेगा। आप अपना कोई भी अकाउंट सेलेक्ट कीजिए और फिर ये जो यहाँ पर एक ओके का बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। मैं इस फाइल को पहले से डाउनलोड कर चुका हूँ, तो मैं इसे दोबारा से नहीं करूँगा। आपको इस फाइल को डाउनलोड करना है और उसके बाद आपको जो है इस फाइल को इंस्टॉल कर लेना है एपीके को, जैसे आप किसी भी नॉर्मल एपीके को इंस्टॉल करते हैं अपने मोबाइल में। इंस्टॉल करने के बाद चलिए हम इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पर ऊपर हम सर्च करके एलोक्वेंस को फाइंड करेंगे अभी। यहाँ पर ETI एलोक्वेंस TTS नाम की एप्लीकेशन आ गई है। यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद ये आ रहा है कि तो आपको यहाँ पर येस पर आना है और डबल क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको इस एलोक्वेंस TTS को ओके करना है। यहाँ पर आपको ये अटेंशन करेगा तो आपको ओके कर देना है। अब ये एलोक्वेंस TTS जो है हमारा रन होना स्टार्ट हो गया है और आप देख सकते हैं प्लीज रजिस्टर ETI एलोक्वेंस TTS नहीं बोल रहा। तो चलिए हम इसकी कुछ सेटिंग्स कर लेते हैं। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और अब हम इसकी सेटिंग्स में आ चुके हैं। पहला ऑप्शन हम देखते हैं हमारे पास कौन सा है, वॉइस प्रोफाइल। आप यहाँ से इसकी कोई भी वॉइस चूज़ कर सकते हैं, किस तरह की वॉइस हो। मैं इसकी जो बाय डिफ़ॉल्ट है उसी को रहने देता हूँ। उसके बाद अगला ऑप्शन हम देखते हैं। आप इसको अगर आप इसकी पिच को जो है कंट्रोल करना चाहते हैं, अपने से लो या फास्ट करना चाहते हैं इसकी पिच को, तो आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं।
आप इसको टिक पहले कर दीजिए। उसके बाद ये जो अगला ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है पिच पर, और यहाँ से आप पिच सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको नहीं करूँगा, मैं अब आगे ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ से आप इसका स्पीच रेट जो है वो तेज़ या स्लो कर सकते हैं। इसी तरह आगे वॉल्यूम का कंट्रोल है। उसके बाद हम आगे देख लेते हैं, इसको आप अगर ऑन रखना चाहें तो कर सकते हैं। मैंने इसको ऑन रखा हुआ है। और आगे पंक्चुएशन, इस पर आप डबल क्लिक करके इसको आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, नन, सम, मोस्ट। मैंने ऑल पर इसको सेट किया हुआ है। आप अपनी मर्जी से इसको कर सकते हैं। नंबर प्रोसेसिंग, आप इसे भी ऑन या ऑफ रखना चाहें वो आप देख कर इसको ऑन ऑफ रख सकते हैं। यहाँ से आप ऑडियो ऑप्टिमाइजेशन, और यहाँ से नीचे से आप डिक्शनरी की सेटिंग कर सकते हैं, या कोई वर्ड भी यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। वर्ड लिस्ट है, हमने अभी तक कोई वर्ड ऐड नहीं किया इसलिए 0 वर्ड्स बता रहा है। आप कोई डिक्शनरी की फ़ाइल इंपोर्ट कर सकते हैं, या एक्सपोर्ट कर सकते हैं डिक्शनरी की कोई फ़ाइल। यहाँ से आप इसकी सारी सेटिंग्स को रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद अबाउट का ऑप्शन है, अबाउट ETI-L-Constituents, और बस इतने ही ऑप्शन हमको मिल जाते हैं। लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कुछ भी जो है प्लीज रजिस्टर ETI-L-Constituents ये नहीं बोल रहा। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप और एक और चीज़ आपको बता दूं कि ये जो ऐप है ये बिना किसी कोई इसमें ख़राबी नहीं है। मैं इसको कुछ दिन से यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद मैंने इस पर वीडियो बनाई है। पहले मैंने इसको टेस्ट किया है। और अगर आपकी मोबाइल में सॉफ्टवेयर जो है वो KitKat है तब मैं इसमें श्योर नहीं हूँ कि ये पूरी तरह से वर्क करेगा कि नहीं, क्योंकि मैंने इसको सिर्फ मार्शमैलो सॉफ्टवेयर वाली डिवाइसेस पर यूज़ किया है। लेकिन मेरे ख्याल से चलेगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो कमेंट सेक्शन आपका ही है, आप उसमें कमेंट करके अपना सवाल या जो भी आपको मुश्किल आ रही है वो लिख सकते हैं। मैं आपको उसका सलूशन ज़रूर दूंगा, रिप्लाई ज़रूर करूंगा। फ़िलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक पर या व्हाट्सएप पर, जहाँ भी आप करना चाहते हैं। शेयर करने से फ़ायदा ये होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुँचेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इस वीडियो को देख सकेंगे। उसके अलावा अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस पर मैं ब्लाइंड लोगों के लिए नए से नए ट्यूटोरियल्स और नई वीडियोस लाता रहता हूँ जो आपके बहुत काम आएंगी, आपको बहुत फ़ायदा पहुँचेगा। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।